एक दिन एक तोता शहर की सड़क पर खुशी खुशी पिज्जा खा रहा था। तभी एक लालची सारस आया, तोते को भगा दिया और पिज्जा पर कब्जा कर लिया। दुखी तोते ने अपने भाई फ्लेमिंगो को पुकारा। फ्लेमिंगो तुरंत आया और सारस का सामना किया। दोनों के बीच खतरनाक लड़ाई हुई, लेकिन फ्लेमिंगो ने हिम्मत नहीं हारी। उसने सारस को भगा दिया। फिर प्यार से पिज्जा उठाकर उसने तोते को वापस दिया। इस कहानी को उस दोस्त के साथ शेयर करें जो आपके लिए हर लड़ाई लड़ सकता है।